हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू अनबॉक्स ट्राइपॉड। ये आज ही हमारे पास फ्लिपकार्ट से आया था सुबह 10:45 के आसपास। तो हमने ये धूप में रख दिया था। अब इसको टाइम हो गया 3 से ज़्यादा घंटे, और तब भी फ्लिपकार्ट से आया तो कितने लोगों ने छुआ होगा पता नहीं। तो इसलिए पहले इसको सैनिटाइज करना पड़ेगा, फिर आज इसको अनबॉक्स करेंगे। पता नहीं क्या मॉडल है, आई डोंट रिमेम्बर, सॉरी फॉर दैट। वेट, हमारे पास हमारे औजार है इसको काटने के, औजार सीजर्स वगैरह। और बिल छुपा के रखना पड़ेगा, ड्रेस 1। तो इतनी गर्मी हो रही है कि मेरे हाथ अभी 2 मिनट हुए ग्लव्स पहने हुए। अकेले अनबॉक्स करना बहुत मुश्किल है। काट ही दूँ पूरा अच्छे से। फिर खोल रहा हूँ अभी, एक सेकंड दोस्तों, मैं खोलता हूँ 2 सेकंड बस। दोस्तों ये बिल है मुझसे कट गया है, पर अभी ये दिखाना नहीं है, बिल है पूरा, ठीक है। जरा इसको नीचे रख देते हैं। हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू अनबॉक्स ट्राइपॉड। ये आज ही हमारे पास फ्लिपकार्ट से आया था सुबह 10:45 के आसपास। तो हमने ये धूप में रख दिया था। अब इसको टाइम हो गया 3 से ज़्यादा घंटे, और तब भी फ्लिपकार्ट से आया तो कितने लोगों ने छुआ होगा पता नहीं। तो इसलिए पहले इसको सैनिटाइज करना पड़ेगा, फिर आज इसको अनबॉक्स करेंगे। पता नहीं क्या मॉडल है, आई डोंट रिमेम्बर, सॉरी फॉर दैट। वेट, हमारे पास हमारे औजार है इसको काटने के, औजार सीजर्स वगैरह। और बिल छुपा के रखना पड़ेगा, ड्रेस 1। तो इतनी गर्मी हो रही है कि मेरे हाथ अभी 2 मिनट हुए ग्लव्स पहने हुए। अकेले अनबॉक्स करना बहुत मुश्किल है। काट ही दूँ पूरा अच्छे से। फिर खोल रहा हूँ अभी, एक सेकंड दोस्तों, मैं खोलता हूँ 2 सेकंड बस। दोस्तों ये बिल है मुझसे कट गया है, पर अभी ये दिखाना नहीं है, बिल है पूरा, ठीक है। जरा इसको नीचे रख देते हैं। अब इसके अंदर का माल लग गया है इसका, ये गिर गया। ओ भाई, ये गिर गया है। टाइट कर दो इसको, उसके बाद बात करता हूँ आपसे 2 सेकंड बस। मुझे क्यों लग रहा है गिरेगा ऐसे। और दोस्तों हमारा कैमरा नीचे गिर गया था। ये हमारा ट्राइपॉड, इसके अंदर कुछ और, एक सेकंड, हेवी है तो अभी भी अंदर कुछ है, मतलब है इसके अंदर। मोबाइल भी लगता है, मोबाइल अंदर चेक करके। हमारा ट्राइपॉड, ओ भाई, मेड इन चाइना। हमारे पास लिखते में आ रहा है। हाँ दोस्तों, ये रहा इसका अंदर फोन का जो हमें चाहिए। ये इसका कवर है। ओ, निकालते हैं इसको, फिर भी सेट करते हैं हम अपना फोन।
निकलने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। कैमरा हमारा फ़ोन गिर गया, सॉरी। मैं आपको एक बार खड़ा करके दिखा देता हूँ कैसा है ये हमारा ट्राइपॉड। ये थोड़ा ऐसे डैमेज आई थी पर मुझे लगता नहीं कि मैंने अभी फर्स्ट टाइम ट्राइपॉड यूज़ कर रहा हूँ। ये वाले इनको आई थिंक सो पहले खोलते हैं फिर ये एक्सटेंड होता है। दोस्तों आप देख सकते हैं एक्सटेंड हो गया। एक सेकेंड, मैं पहले अपना फ़ोन रखता हूँ फिर इसको। तो एक सेकेंड दोस्तों, रुकिए रुकिए रुकिए, ये डैमेज है, टूटा हुआ है। सॉरी दोस्तों, एक सेकेंड रुकिएगा। ओए, ये तो गिरे जा रहा है, ये एक जगह सेट नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों। एक सेकेंड दोस्तों, मैं पहले ये वाला कैमरा सेट करता हूँ। मुझे लगता है जहाँ तक मैं विजिबल होऊंगा। ये लगाया लॉक, ये इसकी तो बड़ी पतली टांगे है। लॉक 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 लॉक। अब एक खड़ा हो गया। जैसे अब देख सकते हैं इसके ऊपर ना फ़ोन माउंट लगाते हैं। आई थिंक सो विजिबल नहीं होगा इतना। ओए, मुझे क्यों लग रहा है इतने अच्छे से। एक सेकेंड दोस्तों, मेरे को, हाँ ये भी ऐसे है, इसको भी हम टाइट कर देते हैं। इसको हमने लगा दिया है। इसको थोड़ा सा ओपन करेंगे फिर ये रोटेट होना, आई थिंक तो ये भी चालू हो जाएगा रोटेट। हाँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब हम इसको लगा, दोस्तों ये था हमारा ट्राइपॉड। इसका ये चीज़ निकल गई है, मुझे पीस पता नहीं ठीक क्यों नहीं लग रहा। तो कैसे है आप लोग? गौर से देखिए इस चेहरे को, जिसको ट्राइपॉड के बारे में कुछ नहीं पता। ये बके जा रहा है बेफालतू का बके जा रहा है। चेक करें इसका, अगर मैं डालूँ नीचे तो आप खरीद सकते हैं। और आज की वीडियो के लिए इतना ही। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक शेयर एंड कमेंट आपको वीडियो कैसी लगी।